गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल गॉड सेंस ब्लॉग में आपका स्वागत है। और आज हमारी होली पार्टी है, तो आज हम आए हैं होली पार्टी के लिए। आज हमारे सारे ऑफिस की ब्रांचें सारी आएंगी आज होली पार्टी के लिए, तो होली पार्टी एंजॉय करेंगे और आपको भी एंजॉय कराएंगे, तो बने रहना ब्लॉग में। ठीक है गाइस। तो यहाँ सारा व्यू देखो, सारे फार्म हाउस हैं लाइन से। होली पार्टी की सारी डेकोरेशन चालू हो रही है और मेन चीज़ सारी ये है स्विमिंग पूल। अब इतना साफ पानी है, ये थोड़ी देर में गंदा हो जाएगा बिल्कुल। रेडी हो गए हम तो। ये हमारा जोकर भी रेडी है। जोकर नहीं है भाई, ये तो भूत लाई है। वो इसकी आँख मिल रही है, भूत की स्प्रिंग लग रही है। मस्त है वैसे ये भी, मस्त है ना। नहीं, मैं देख रहा हूँ उसमें मुझे अभी तक हटाई नहीं। स्विमिंग पूल में तो बाद में कूदेंगे भाई। बाद में सबसे पहले पता ना, बातों में सो रहा हूँ। अपने सर की गाड़ी ले आए हम भगा के। कार्तिक सर की। अरे अपने सर की, अपने सर की गाड़ी ले आए। मुझे लगा अपनी सर। मैंने कहा सर एक मिनट चाबी देना, घुमा के लाते हैं। अरे दो जने को पिक करने जा रहे हैं मेट्रो से। आज गाड़ी की टेस्टिंग हो जाएगी सर की, ईवी ऑटोमेटिक। उतने में इसका चालान भी करा देंगे हाई स्पीड। हाँ सर, कहते हैं ना एडवोकेट का चालान नहीं होते। आज टेस्टिंग हो जाएगी इसकी। बिना बेल्ट के देख लो, और ना बेल्ट है ना लाइसेंस सब कुछ अपना आप देखेंगे वकील साहब। गाड़ी की तगड़ी टेस्टिंग हो रही है, स्पोर्ट्स मोड पे चल रही है। चेक करते कितनी देर में जाती है। भाई रोड भी तो है, कोई गाड़ी भी चढ़ा दूँ। 100 के चक्कर में भाई 100 जानी चाहिए। 100 के लिए खुली होनी चाहिए थोड़ी बहुत। रोड हो ना हो, रोड से फर्क नहीं पड़ता हमें। घुमाना इसको नहीं, हैंड ब्रेक मार के। ओ भाई मत सीरियस मत हो भाई। ये सीरियस हो गए थे एकदम। भाई हम अपनी पार्टी छोड़ के यहाँ उन दो लड़कियों को लेने जा रहे हैं। कार्तिक सर की हाँ, खास है वो। सर ने अपनी गाड़ी दी है ये वाली। तो कायदे से नाच लो। निशा मैम लेंगी। भाई पूल में तो नाली ठंड लग रही है। मेरे हाथ कपड़े हैं। सर आप गेट नहीं जाओ, कास्टर को फेंको, जाओ। उमेश सर भी खाना पीना चल रहा है, स्नैक्स। उसके बाद फिर स्विमिंग पूल में
देखिए आशुतोष भाई गेम खेलो पहले। टच करेगा वो ऑटोमेटिकली आउट है। शादी में हमारी हाजी लग गई इसको। अबे नहीं ना यार, सच्ची मत कर। पानी में नहीं कर रहे। अरे यहाँ कहाँ है? नहीं हो रही। पत्थर लग गया। क्या कर रहे? अब तो देखो पानी में जाना ही पड़ेगा। ठोक दे बस। ठंडाई भी दे। अरे घुमा, रोटेट कर, दूसरी तरफ कर। इसके सर तो स्कैम, इसके सर तो हमेशा स्कैम होता है। चली नहीं रहा होली पार्टी से हम घर आ चुके हैं और हमने बहुत एंजॉय किया, मज़ा आया बहुत। और हमें गिफ्ट्स भी मिले, वो भी आपको दिखाता हूँ थोड़ी देर में। ठीक है गाइस, हमारे गिफ्ट्स। ये दोनों हमारे गिफ्ट हैं। व्लॉग को करते एंड, बताना कमेंट में कैसा लगा व्लॉग। और डिब्बे में आइए गुंजिया।